अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी आपके प्यार और आपकी दुआ से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। दोस्तों ये देखिए, आज मैं ये डव लेकर आया हूँ, तो मैंने सोचा मैं अपने भाइयों को भी दिखा दूँ। देखिए माशाल्लाह से काफ़ी खूबसूरत है, तो मैंने सोचा मैं आपको दिखा दूँ। दोस्तों कल काफ़ी ज़्यादा एक बैड न्यूज़ मिली मुझे। वो ये थी कि मैं चला गया शॉपिंग करने के लिए। जैसे मैं शॉपिंग करके वापस आया तो बिल्ली ने मुझ पर हमला कर दिया। तो देखिए जो सामने चेयर पड़ी हुई है, आपको नज़र आ रही होगी, तो इस चेयर पे आई है। तो इस चेयर पे आके उसने वो सीधी छलांग लगा के इस पिंजरे पे आ गई। तो एक तोते की जो है ना उसने टांग जो है वो तोड़ दी। तो काफ़ी ज़्यादा दुख हुआ मुझे। फिर रास्ते में ये लेकर आया जो डव है। मैंने सोचा मैं अपने भाई को भी दिखा देता हूँ। तो ये देखें, मैं आपको दिखाता हूँ, इन्होंने कुछ जो में बच्चे भी दिए हुए हैं, मैं वो भी आपको दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, माशाल्लाह कितने